तकरीबन दो महीने बाद बिल आखिर इमरान खान साहब से मेरी मुलाकात हो गई मुझे नहीं इलम कि जब सब लोगों की मुलाकातें हो रही थी इजाजत थी तो बहसत एक कारकुन के एक सियासी कारकुन के एक वकील के जब इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस जनाब आमिर फरूक साहब का ऑर्डर भी था तो मुझे इजाजत नहीं मिलती थी आज मौका मिल गया बाकी वकला भी मौजूद थे काफ़ी देर इमरान खान साहब के साथ आज बैठक का मौका मिला बहुत सी चीज़ें डिस्कस हुई इस बात पे बड़ा खुश हूँ कि दो महीने पहले इमरान खान साहब को जिस हौसले में छोड़ा था उससे उनका हौसला बड़ा है कम नहीं हुआ हाँ उन्होंने खुद ये बात की कि तकरीबन पाँच दिन उनके सेल की बिजली बंद थी और निका के कुछ बारह चौदह घंटे दस घंटे से ज्यादा जो वो अंधेरे में रहना पड़ता था बड़ा के बड़ा दुख हुआ कि इमरान खान साहब सिर्फ सबक वजीर आज़म या चेयरमैन तहरीक इंसाफ ही नहीं इस मुल्क के कौमी हीरो भी हैं क्या जिंदा कौमें अपने हीरोज के साथ ये करती हैं क्या सबक वजीर अजम इस सलूक का वो हमिल था या इमरान खान साहब के साथ ये जो किया गया क्या ये जायज था और आपको इससे क्या मिला क्या आवाम से उनकी मोहब्बत कम हो गई क्या आवाम से उनका रबता टूट गया रास्ता उनका दिलों के साथ जो उनका वास्ता है वो टूट गया क्या इमरान खान साहब का हौसला टूटा या आवाम का हौसला टूटा वो तो बड़ा क्या आप इसको नहीं समझते कि जो दो साल से इंसाफ और इमरान खान साहब के साथ हो रहा है जो कौम के लीडर को उमद के एक बड़े लीडर को अड्याला जेल की इस कोटी में डाला है इससे कौम में नफरत और गुस्सा पैदा हो रहा है मैंने कभी जिया साहब के जमाने में हम स्टूडेंट थे कम उम्र थे लेकिन यादाश्त है या मुशरफ साहब का जब एमरजेंसी आई हमने कभी कौम और इतारों के बीच में इतना फासला नहीं देखा जो अभी है तो नहीं होना चाहिए क्योंकि हमारे लीडर कौम के लीडर इमरान खान साहब ने हमेशा ये बात की है कि मुल्क भी मेरा है फौज भी मेरी है इदारे भी मेरे हैं तो फिर ये क्यों हुआ कौन को अपने से दूर क्यों कर रहे हो ऐसा मत करो इमरान खान साहब को बाहर आना चाहिए इमरान खान साहब का एक स्टेटमेंट होगा और फिर पूरी कौम और इदारे और सब लोग आपस में दोबारा बाहमी शीर शक्कर होंगे लेकिन ये काम इस पच्चीस करोड़ में एक आदमी कर सकता है और उसका नाम इमरान खान है जो हमारे साथ किया गया और जो हो रहा है जो छब्बीसवीं आईतें हो रही थी इजाजत थी तो बहसियत एक कारकुन के एक सियासी कारकुन के एक वकील के जब इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस जनाब आमिर फरूक साहब का ऑर्डर भी था तो मुझे इजाजत नहीं मिलती थी आज मौका मिल गया बाकी वला भी मौजूद थे काफ़ी देर इमरान खान साहब के साथ आज बैठक का मौका मिला बहुत सी चीज़ें डिस्कस हुई इस बात पे बड़ा खुश हूँ कि दो महीने पहले इमरान खान साहब को जिस हौसले में छोड़ा था उससे उनका हौसला बड़ा है कम नहीं हुआ हाँ उन्होंने खुद ये बात की कि तकरीबन पांच दिन उनके सेल की बिजली बंद थी और उन्होंने कहा कि कोई बारह चौदह घंटे दस घंटे से ज्यादा जो वो अंधेरे में रहना पड़ता था जिससे उनके बड़ा दुख हुआ कि इमरान खान साहब सिर्फ एक सबक वजीर आजम या चेयरमैन तहरीक इंसाफ ही नहीं इस मुल्क के एक कौमी हीरो भी हैं क्या जिंदा कौमें अपने हीरोज के साथ ये करती हैं क्या सबक वजीरम इस सलूक का वो मुतहमल था या इमरान खान साहब के साथ ये जो किया गया क्या ये जायज था और आपको इससे क्या मिला क्या आवाम से उनकी मोहब्बत कम हो गई क्या आवाम से उनका रबता टूट गया रास्ता उनका दिलों के साथ जो उनका वास्ता है वो टूट गया क्या इमरान खान साहब का हौसला टूटा या आवाम का हौसला टूटा वो तो बड़ा क्या आप इसको नहीं समझते कि जो दो साल से तहरीक इंसाफ और इमरान खान साहब के साथ हो रहा है जो कौम के लीडर को उम्मत के एक बड़े लीडर को अड्याला जेल की इस कालकोटी में डाला है इससे कौम में नफरत और गुस्सा पैदा हो रहा है मैंने कभी जिया साहब के जमाने में हम स्टूडेंट थे कम उम्र थे लेकिन यादाश्त है या मुशर्रफ साहब का जब इमरजेंसी आई हमने कभी कौम और इदारों के बीच में इतना फासला नहीं देखा जो अभी है तो नहीं होना चाहिए क्योंकि हमारे लीडर कौम के लीडर इमरान खान साहब ने हमेशा ये बात की है कि मुल्क भी मेरा है फौज भी मेरी है इदारे भी मेरे हैं तो फिर ये क्यों हुआ कौम को अपने से दूर क्यों कर रहे हो ऐसा मत करो इमरान खान साहब को बाहर आना चाहिए इमरान खान साहब का एक स्टेटमेंट होगा और फिर पूरी कौम और इदारे और सब लोग आपस में दोबारा बाहमी शीर वक्कर होंगे लेकिन ये काम इस 25 करोड़ में एक आदमी कर सकता है और उसका नाम इमरान खान है जो हमारे साथ किया गया और जो हो रहा है जो छब्बीसवीं आईनी तरमीम जिस तरीके से पास की गई वो फस्ताइयत आज भी जारी है कल रात जिस तरह हमारे बहुत ही मोजरम एम एल ए जनाब ख्वाजा शिराज साहब को उठाया गया गायब किया गया ये क्या है सादुल्ला बलोच साहब को प्रेशराइज करने के लिए उनके घर की ख़वातीन को उठाया गया था कल उनके घर पर हमला हुआ है और उसकी वीडियो भी आई है जो हमारी जमात ने शेयर की है कि उनके घर को उनकी गाड़ी को चीजों को तोड़ा गया है यह क्या मैसेज है ये मुस्लिम लीग नून पंजाब में हुकूमत है आप कैसे कह सकते हैं कि हम नहीं कर रहे कौन कर रहा है हुकूमत आपकी है वजीर आला साहिबा खुद बैठी हैं, आप खातून हैं, आपकी हुकूमत के नीचे खवासन के साथ जो किया जा रहा है आप कैसी कह सकते हैं कि क्यों और कर रहा है हम लोग नहीं कर रहे अगर आप लोग कर रहे हैं तो काबिल शर्म है लेकिन अगर आप लोग खुदा ना खास्ता इतने बेकार हो गए कि आप नहीं करें कोई और करे तो फिर कुर्सी छोड़ दें यह क्या बात हुई शहबाज शरीफ साहब मिया नवाज शरीफ साहब साहबा आप लोगों की हुकूमत है आपकी हुकूमत में हमारे बंदे गायब किए जा रहे हैं उठाए जा रहे हैं घर तोड़े जा रहे हैं चादर चार दीवारी का तकदस पामाल किया जा रहा है इमरान खान साहब के वकील इंतजार पंचोता के साथ जो किया गया मैंने भी ये काला कोठी वास्कट काली ये वकील का निशान पहना हुआ है आप मुझे बताएं बाकी बातें छोड़ें इंतजार पंचोता के बच्चों ने और मुझे नईम ने बताया था जो उनके कजन है हमारे वकील खान साहब के नईम हैदर ने कि उनकी बच्चियां हैं उन बच्चियों ने जब अपने बाप इंतजार पंचौता को इस हालत में देखा होगा आप मुझे बताएं क्या वो आपसे फिर मोहब्बत करेंगे क्या काबिल फखर किरदार अदा कर रहे हैं और पाकिस्तान के नौजवान मिडिल क्लास को क्या मैसेज दे रहे हैं कि चाहे आप सी एस एस कर लें चाहे आप वकील बन जाए डॉक्टर बन जाए अगर आप हक बात पर खड़े होंगे तो आपके साथ ये किया जाएगा जो आजम सवाती के साथ किया जा रहा है जो इंतजार पंजोता के साथ किया गया कौम का बेटा बहादुर जिस तरह शरियार खान अफ्री ने सडियाड़ा जेल में मुसीबतें झेली एक और बेटा कौन का मुराद सईद जो कब से अपनी जान बचाने के लिए रोपोश है इस धरती का एक और बहादुर बेटा बलोचिस्तान का सपूत कासम खान सूरी जो फहर है बलोचिस्तान का नहीं पूरे पाकिस्तान का उसको मुल्क छोड़ना पड़ा ये क्यों किया जा रहा है आज पाकिस्तान से आज इमरान खान ने खुद मुझे ये कहा कि नौजवान मुल्क से जा रहे हैं ब्रेन देन हो रहा है लोगों को उम्मीद नजर नहीं आ रही इस हुकूमत में और इस पूरे निजाम में लेकिन उन्होंने एक बड़ी जबरदस्त बात की जो मैं आपसे कहना चाहता हूं खान साहब ने कहा देखो जब आप हक रास्ते पे चलते हैं जब आप हक के रास्ते पे होते हैं तो मुश्किलात तो आती हैं तो मुश्किलात के लिए हम सब हाजिर हैं लेकिन हर चीज की एक हद होती है ट्रंप के इलेक्शन के हवाले से बड़ी बातें हो रही हैं खान साहब से अंदर पूछा भी गया खान साहब ने सिर्फ इतना कहा कि हमें यह उम्मीद है कि कम अज कम अब जो भी हुकूमत आएगी वो न्यूट्रल रहेगी किसी की साइड नहीं लेगी तो मैं ये कहता हूं कि उम्मीद अली मोहम्मद ये कैसा है कि उम्मीद हमें किसी दुनिया की ताकत या शख्स से नहीं है उम्मीद हमें अपने रब से है लेकिन यह उम्मीद जरूर है कि यह एडमिनिस्ट्रेशन जो चेंज हुई है पिछली एडमिनिस्ट्रेशन जो जो बाइडन साहब की थी उसके नीचे रजीम चेंज हुआ था हमें उम्मीद है कि इस नई एडमिनिस्ट्रेशन को तो अपनी गलती का एहसास होगा कि एक न्यूक्लियर इस्लामिक स्टेट जिसमें पच्चीस करोड़ की आवाम है उसके महबूब लीडर को किसी गैर आइनी गलत तरीके से रजीम चेंज करना यह किसी भी तरह से ना उनके मफाद में है ना बामी तालुक के लिए बेहतर है बल्कि होना तो ये चाहिए कि पाकिस्तान इस इलाके नहीं पूरे दुनिया में एक अहम तरीन इस्लामी मुल्क है उसको उसकी ड्यू इज्जत मिलनी चाहिए और इस इज्जत का तकाजा यह है कि यह कौम जिस लीडर को अपना लीडर माने उस लीडर को लीडर का रोल दिया जाए उस लीडर को इस कौम को लीड करने दिया जाए उसका अंजाम यह नहीं होना चाहिए कि किसी को रोड पे मार दो किसी को शहीद कर दो और जो किसी भी तरीके से ना माने उसको चार सौ साठ दिनों से जेल में डाल दो तो यह जिस तरीके से आईनी तरामीम की गई बिल्कुल गलत था और अब आखिरी बात ये जो अभी परसों कुछ कानून पास किए गए हैं जिसमें आर्मी एक्ट भी है और जिसमें सुप्रीम कोर्ट के हवाले से जजों की तादाद का इजाफा भी है देखिए शख्सियत आती जाती रहती हैं आज आसिम मुनीर साहब हैं कल कोई और होगा उनसे पहले कोई और था ओहदा रहता है इदारा रहता है हमारी कंसर्न यह है कि आपने जो भी कानून पास करना था आपने अपोजिशन से एंगेज क्यों नहीं किया हुकूमत ने अपोजिशन से रबता क्यों नहीं किया आपने इस पर डिबेट क्यों नहीं की क्या यह हमारा मुल्क नहीं है क्या यह हमारा इदारा नहीं है अगर कोई भी आप कानून पास करना चाहते हैं आप हमसे इंगेज कीजिए हमें कन्वेंस कीजिए कि यह मुल्क के लिए बेहतर है तो हम मुल्क के मफाद में हमेशा तरीक इन साहब ने स्टेप लिया है लेकिन आपसे आपने हमसे एंगेज ना किया आपने कायमा कमेटी बनाए कानून में या कायमा कमेटी बनाए डिफेंस में या कौमी असेंबली के फ्लोर पर इस पर डिबेट नहीं की ये इसको पहले कौमी असेंबली को डिबेटिंग क्लब कहते थे मैंने उस दिन इसका नाम बदल दिया कि डिबेटिंग क्लब की जगह अब इसको पोस्ट ऑफिस कहो क्योंकि अब तो तकरीर भी नहीं होती अब तो लिखा लिखाया आता है उसमें ठप्पा मार देते हैं बल्कि मैं कहता हूं खर्चा बचाओ खर्चा बचाओ सारे पार्लियामेंटेरियंस की जगह एक पोस्ट ऑफिस का क्लर्क बैठा दो ताकि जो चीज आए ठप्पा लगा के आगे फॉरवर्ड कर दे और अगर यह पार्लियामान है तो यहां डिबेट होनी चाहिए आपने अगर किसी इदारे के सरबराह की मुद्दत में तोसी करनी है टाइम फ्रेम में या कुछ भी करना है उसको डिबेट करें अगर अच्छा है तो पाकिस्तान के मफाद में हम आपके साथ हैं लेकिन आपने तो डिबेट ही नहीं किया माजी में एक्सटेंशन भी मिली हैं लेकिन उसूली तौर पर तरीके इंसाफ एक्सटेंशन के हक में नहीं है हम समझते हैं कि इदारा मजबूत होना चाहिए और जब आप एक तवील मुद्दत तक आप एक्सटेंशन देते रहते हैं तो उससे इदारा जो है उसकी स्ट्रेंथ में कमी आती है हम अपनी इदारे की मजबूती चाहते हैं हम शख्सियात के खिलाफ नहीं है ना किसी के हक में ना खिलाफ है लेकिन यह तो जरूर रखते हैं कि कोई भी कानून अगर हुकूमत लाती है चाहे कोई हुकूमत हो आज इनकी है कल हमारी होगी इंशाला आप पार्लियामेंट में लाइए आप दूसरे को कन्विंस कीजिए यह हमारा मुल्क है ये हमारा इदारा है इसको मजबूत करेंगे जिस चीज में बेहतरी होगी उसको करेंगे और जो सुप्रीम कोर्ट के साथ आप कर रहे हैं बत्तीस जज आप ला रहे हैं हिंदुस्तान की डेढ़ अरब के करीब आबादी है उनके बत्तीस तैंतीस जज पच्चीस होंगे तीस होंगे अमरीका जैसे मुल्क में शायद तीस भी नहीं होंगे तीस के करीब होंगे आप पच्चीस करोड़ के मुल्क में अचानक फिफ्टी परसेंट इंक्रीज क्यों कर रहे हैं आप क्यों सुप्रीम कोर्ट की ताकत को कम करना चाहते हैं पहली चीफ जस्टिस के अहदे के साथ आपने खिलवाड़ किया और खान साहब से पूछा यह बात मैंने रखी सामने तो खान साहब ने कहा कि एक ही मकसद है सुप्रीम कोर्ट की ताकत को डाइल्यूट करना देखिए लीडर की एक बात होती है उन्हें बता दिया मकसद यह है कि सुप्रीम कोर्ट की ताकत को कम करें आप बत्तीस जज लाना चाहते हैं आपने डिबेट किया आपने कायमा कमेटी बनाए कानून में इसको लाए वो कला से बार काउंसिल से आपने डिस्कशन की है आप अचानक जो है चीज लेके आ गए उसको आपने पास किया और फौरी आपने इजलास खत्म किया हमारा नुकता यह है जो भी पास करना था जो भी लाना था पहले कौमी असम्बली के फ्लोर पर लाएं अपोजिशन से इंगेज करें उसके बाद हम उसको इमरान खान साहब के पास अटियाला लेके आते और अगर वो प्रूफ करते तो हम भी आपको सपोर्ट करते थे लेकिन आपने ऐसे किया जैसे खुदा ना खास्ता आपके पीछे को डंडा है और आप भागे जा रहे हैं आपको क्या जल्दी है और आखिरी बात एक बार फिर वही बात जो सब बातों की एक बात है ओम को लेके आगे जाना है पाकिस्तान को लेके आगे जाना है पाकिस्तान के मसाइल का हल चाहते हो तो जमहूर की सुनो जबान खल को नकारे खुदा समझो जबान खल आठ फरवरी को बोली थी और एक ही आवाज में बोली थी कि कौन बचाएगा पाकिस्तान अल्लाह के करम से इमरान खान आप इमरान खान को बाहर लेके आए उनको मौका दें इनशाला जब हमें हमारा मैंडेट वापस मिलेगा इमरान खान साहब बाहर आएंगे वापस पाकिस्तान के वजीर आजम बनेंगे सफर वहीं से शुरू होगा जहां से इमा पे रोका गया था रजीम चेंज की गई थी इंशाला पाकिस्तान आगे बढ़ेगा पाकिस्तान तरक्की करेगा लेकिन उसके लिए जब तक फस्ताइ खत्म नहीं होगी जुल्म खत्म नहीं होगा और इमरान खान जैसे लीडर को आप अंदर रखेंगे भूल जाए कि पाकिस्तान तरक्की करेगा पाकिस्तान तरक्की तब करेगा जब आप आवाम की सुनेंगे और आवाम की एक ही राय है कि पाकिस्तान का मुस्तकबिल तहरीक इंसाफ के साथ है इमरान खान साहब के साथ है बहुत शुक्रिया